अपने मोबाइल में रिंगटोन सेट करने के लिए सबसे पहले इस प्रकार स्क्रॉल करते हुए अपने मेनू पे आना है। मेनू में अपने सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर आपको साउंड और वाइब्रेशन बार को पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे आप क्लिक करते हैं उसके बाद आपको स्क्रॉल कर नीचे जाना है। यहाँ पर रिंगटोन ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस रिंगटोन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे रिंगटोन पे क्लिक करते हैं आपके देखिए आपका सिस्टम रिंगटोन है। यहाँ पे इस प्रकार ढेर सारे सिस्टम रिंगटोन है, इसमें से किसी को सेट करने के लिए इस जो खाना में गोल टाइप दिखाया जाए इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको ये सेट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपको अपने मोबाइल के डिवाइस का रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो इसमें आपको ऑन द दिस डिवाइस पे क्लिक करना है। तो इसमें से आप किसी को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पर ये सेट हो चुका है। सेट होने के लिए और देखिए उसको बैक करके देख सकते हैं तो यहाँ पर देखिए आ गया है ये रिंगटोन। उसके बाद रिंगटोन में जाने के लिए देखिए यहाँ पर रिंगटोन का नाम भी यहाँ पे लिख चुका है। तो दिक्कत इस प्रकार आप रिंगटोन सेट करते हैं। वीडियो आपको पसंद आएगा, पसंद आने चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए।